सागर का कोई समस्या है, दुख में है सागर? ये पहाड़ दुख में है, ये जंगल दुख में है, ये नदियां दुख में हैं। तो आपसे भीख कौन मांगने आया है कि मेरा विकास कर दो? जो 2 रोटी में और साधारण सब्जी में और शाक में पत्ती में मस्त है, तुम क्यों उससे कह रहे हो कि मैं तुझे दुनिया के सबसे लजीज व्यंजन खिलाऊंगा? देखो, बदलाव की सचमुच जरूरत, वास्तविक जरूरत तो एक को ही है। आपने बिल्कुल ठीक बोला, अहंकार वही इकलौता है जो दुख में है। तो विकास शब्द का अर्थ भी अहंकार सापेक्ष ही होना चाहिए। लेकिन अहंकार अपने आप को बदलने की जगह बाकी सब बदलने को तैयार हो जाते हैं। तो जंगल काट के सड़क बनाऊंगा, जंगल दुख में था भाई, समस्या भीतर थी, तू जंगल क्यों काटने चला गया?